और ये क्या मालिक, आप तो हमको एकदम गरम तेल में डाल दिए। कंट्रोल नाम का चीज नहीं है, इसलिए मालकिन गुस्सा हो जाती है। अरे मालिक, सेब है कि सेब का छाट है, पहले काट के फ्राई कर लिए होते, ऐसा करना क्या जरूरत है? मालिक पहले जाके चाकू में धार लगवाइए, आप तो दबा के हमारा पूरा जूस ही निकाल दिए। अरे मालिक, हमको मिक्सिंग में मिक्स ही करना था तो पहले ही मिक्स कर लेते, पकाने क्या जरूरत था? ये कोई रेसिपी है? ये रेसिपी नहीं, छाट है, छाट है, लौड़ा लहसुन वाला छाट रेसिपी है।